अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमने सिस्टम बनाया है 800 वोल्ट वाला। तो फ़िलहाल मेरे पास 800 वोल्ट की एग्जैक्ट किट तो नहीं थी। तो इसमें ही हमने बनाया है फ़िलहाल चाइना पीसीबी में। तो ये देखिए 536 वोल्ट हमने इनको दिए और जो सप्लाई में कुछ चेंजेस कर किए हैं ताकि हमारे जो है ना वोल्टेज वो सपोर्ट कर पाए। और इसमें ये देखें आप 220 हमें एग्जैक्ट मिल रहा है। मतलब हम इसको 400 वोल्ट से लेके 400 वोल्ट से लेके 800 वोल्ट तक सिस्टम को दे सकते हैं आराम से। और ये जो है ना मैं आउटपुट 220p और साइन वेव में प्रोवाइड कर देगा। तो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सिस्टम है और इसमें फ़ायदा ये है कि हमारा जो टार्क हैंडलिंग है ना वो भी इजी हो जाती है।